Hello everyone. Yes, Peter. Today we will learn about division. Okay, division. What do you mean by division? Division होता क्या है? Division means distribution into parts. ठीक है? I have something like I have some pencils. Okay. I have some pencils. I will count. I'm going to count these pencils. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay? I have 2 pencils. 8 pencils. And Harshita is standing here. And Harshita is standing here. Okay? She came to me. Both of them came to me and said, Ma'am, please distribute these pencils between us. हर्षिता और हर्षिता आए मैम के पास और बोले मैम यू हैव 8 पेंसिल्स प्लीज आप हमें डिस्ट्रीब्यूट करोगे इसे कि आप हमें इक्वल इक्वल दोगे ठीक है अब मेरे पास 8 पेंसिल्स हैं हाउ आई विल डिस्ट्रीब्यूट आई विल गिव 1 पेंसिल टू हर्षिता ओके हर्षिता ठीक है फिर 1 पेंसिल टू दिस वन 1 पेंसिल टू दिस वन चलिए मैम अपने 2 हैंड्स में आपको करके दिखाती हैं Again one pencil here, again one pencil here. One here, one here. Okay, now look at here. How many pencils I am having in 2 hands? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ma'am ne these pencils given to Harshita and these pencils given to Harshita. ठीक है? अब देखो, दोनों को equal equal pencils distribute हुई हैं. 4 pencils, 4 pencils. Okay? बेटा दिस इज डिवीजन दैट आई एम हैविंग समथिंग एंड आई एम डिस्ट्रीब्यूटिंग इनटू टू पार्ट्स मैम ने क्या किया टू पार्ट्स में उसको डिस्ट्रीब्यूट किया ठीक है आई कैन आल्सो डिस्ट्रीब्यूट इनटू थ्री पार्ट्स लाइक खुशबू केम एंड शी आल्सो सेड मैम प्लीज डिस्ट्रीब्यूट पेंसिल्स बिटवीन मी आल्सो देखो अब देखो मैम के पास हैं 9 पेंसिल्स Okay, now ma'am is having 9 pencils and Khushbu came to me and she said to me, ma'am, please give me pencil. So, aap teeno bol rahe hain mujhe, ma'am, please give me pencil. So, I will keep iske three ma'am iske karengi. 1, Harshika, Harshita and Khushbu. Okay, chalo aap karke dekhte hain. Harshika, Harshita, Khushbu. फिर से एक हर्षिका की एक हर्षिता की एक खुशबू की अब देखो मैम के 3 हैंड्स में कितनी कितनी डिस्ट्रीब्यूट हुई 3 + 3 + 3 हो गई ना तीनों को 3-3 पेंसिल्स मिल गई तो मैम ने क्या किया मैम हैज डन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ 9 पेंसिल्स इनटू 3 स्टूडेंट्स यही किया ना मैम ने मैम हैज डिस्ट्रीब्यूटेड 9 पेंसिल्स into 3 students okay this is distribution like we have done multiplication multiplication mein ma'am ne aapko bataya tha that is your repeated addition yahi bataya tha na ma'am ne multiplication mein that is your repeated addition or and what is division division is repeated subtraction okay now what is the sign of division this is the sign of division okay like this is the sign of addition this is the sign of subtraction this is the sign of multiplication and this is the sign of division yes now I will help you in doing one question like how to do these sum okay I'm giving once counting once again pencils 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and one more 10 pencils I am having. Okay. Now if I say ki distribute 10 pencils into 2 students. Distribute. Distribute means bantna. Distribute 10 pencils in 2 students. ठीक है? How to do this sum? जब आपके पास question आएगा distribute 10 pencils. How you will write? डिस्ट्रीब्यूट 10 पेंसिल्स आपको कितनी पेंसिल्स डिस्ट्रीब्यूट करनी है 10 इन 2 स्टूडेंट्स कितने स्टूडेंट्स में 2 स्टूडेंट्स में इट मींस 10 डिवाइडेड बाय 2
आपको 10 पेंसिल्स 2 स्टूडेंट्स में डिस्ट्रीब्यूट करनी है, ठीक है। तो हाउ टू विल डू दिस सम्स, यू विल मेक लाइक दिस साइन, देखो ओके। आप ऐसे साइन बनाएंगे, आपको जितनी जितना जो डिस्ट्रीब्यूट करना है आप उसको अंदर रखेंगे, ओके। एंड यू विल राइट टू हियर कि आपने 2 स्टूडेंट्स में 10 पेंसिल्स को डिस्ट्रीब्यूट करना है, जिससे हमें पता चल जाएगा कि 1 स्टूडेंट को कितनी पेंसिल्स मिली, ठीक है। नाउ व्हाट यू विल डू, यू विल रीड द टेबल ऑफ 2, 2 1 is 2, 2 2 is 4, 2 3 is 6, 2 4 is 8, 2 5 is 10, तो यू विल राइट 5 हियर, ठीक है। आप 5 को यहां लिखेंगे, 10 को यहां लिखेंगे। आप देखो 10 में से 10 को कट करो, 0, सो यू विल राइट क्रॉस हियर, ठीक है। 10 में से 10, इसके पास कोई पेंसिल बची ही नहीं। अब इट मींस 5, 2 स्टूडेंट्स को, दोनों बच्चों को 5-5 पेंसिल इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो गई, ठीक है। 10 पेंसिल्स थी, हमने कितने स्टूडेंट्स में डिस्ट्रीब्यूट की, 2 स्टूडेंट्स में, ठीक है। हमने क्या किया, हमने 2 की टेबल रीच की, सॉरी स्पीक की, उसमें देखा 2 की टेबल में 10 कहां पर आया है, 2 5 10 होता है, 5 2 5 10, यू विल राइट 10 हियर एंड यू विल राइट क्रॉस हियर, बिकॉज आप क्या करते हो बेटा, ये जो ऊपर होता है ना, इसमें से इसको माइनस करते हो, ठीक है। 10 - 10 तो 0 ही होता है ना, तो आई विल राइट कट हियर एंड 5 हियर, सो योर आंसर विल बी 5। इट मींस दोनों बच्चों को 5-5 पेंसिल्स इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हुई है। देखो मैम करके बताती है, 1 2 3 4 5, ठीक है। मैम के 1 हैंड में 5 है, 1 2 3 4 5, सेकंड हैंड में कितनी है, 1 2 3 4 5, और मैम के पास टोटल कितनी पेंसिल्स थी, 10 पेंसिल्स, दोनों स्टूडेंट्स को 5-5 मिल गई ना, और यही हमारा आंसर था। वन मोर एग्जांपल आई विल गिव यू, ठीक है। नाउ मैम इज हैविंग 12 पेंसिल्स, एट दिस टाइम आई एम हैविंग 12 पेंसिल्स, सो आई विल डिस्ट्रीब्यूट 12 पेंसिल्स इनटू 3 स्टूडेंट्स, ठीक है। अब मैम क्या करेंगे, 12 पेंसिल्स को 3 स्टूडेंट्स में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। फर्स्टली वी विल डू 12 पेंसिल्स डिवाइडेड बाय कितने स्टूडेंट्स में डिस्ट्रीब्यूट करनी है, 3। चलो अब इसको सॉल्व करते हैं, आई विल मेक लाइक दिस, 12 पेंसिल को डिस्ट्रीब्यूट करना है, अंदर रखूंगी, आई विल राइट 3 हियर, आई विल स्पीक द टेबल ऑफ 3। देखो 3 के टेबल में 12 कहां आता है, 3 1 is 3, 3 2 is 6, 3 3 is 9, 3 4 is 12, 4, ठीक है। आई विल कट हियर 4, द आंसर विल बी 4। इट मींस तीनों बच्चों को 4-4 पेंसिल्स मिली है। काउंट करके देखे, 1 पेंसिल 1 4 हो गई मैम के एक हैंड में, 2 3 4 4 हो गई एक हैंड में, 4 हो गई एक हैंड में, देखो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हुआ, 4 5 6 7 8 9 10 11 12, तीनों हैंड्स में कितनी कितनी पेंसिल्स हो गई, 4 4 4। देखो हमने 12 पेंसिल्स को 3 स्टूडेंट्स में डिस्ट्रीब्यूट किया, हमारा आंसर आया 4, एंड मैम के तीनों हैंड्स में भी अलग अलग कितनी पेंसिल्स थी, 4 4 4। आपको समझ आया बेटा, दिस इज योर इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, आपके पास जितनी चीजें हैं आपने उसको उतने पार्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, दिस इज योर डिवीजन, ओके। नाउ यू विल डू प्रैक्टिस ऑफ दीज सम्स एट योर होम लाइक दिस, यू विल डू एंड दिस इज द साइन ऑफ डिवीजन, ओके बेटा, डू प्रैक्टिस ऑफ दीज सम्स, गुड बाय।